के नाम से। लेकिन उनमें एक में भी यह शब्द नहीं है कि जो हलफनामा दे रहा है वो माननीय शरद पवार के विरुद्ध है इसका मतलब हुआ कि मैं इनके पास गया मैंने इनसे मांगा हलफनामा उन्होंने कहा कि मैं अजीत पवार को लीडर मानती हूँ लेकिन ये नहीं कहा कि मैं अजीत पवार के फैक्शन की समर्थन करती हूँ किसके विरुद्ध में शरद पवार चुनाव आयोग में मान्य पवार जी यहाँ थे जैसे कि पिछली तारीखों में आज मेरा दलील का प्रक्रिया खत्म हुआ और मेरे काबिल मित्र कामत जी ने शुरू किया है अगली तिथि बृहस्पतिवार की है मैं संक्षेप में ये कहना चाहूँगा कि नंबर एक मैंने दो ढाई दिन जो दलील की है उसमें हजारों मैं दोहरा रहा हूँ हजारों ऐसे हलफनामे ऐसे दस्तावेज ऐसे डॉक्यूमेंट्स लिखित सामने रखे हैं चुनाव आयोग के जिनको 24 अलग अलग कैटेगरी जो होती है फ्रॉड की उसमें आप बांट सकते हैं मैंने दो चार कैटेगरी फ्रॉड की सुनी है लेकिन 24 किसी में जिसने हलफनामे में साइन किया वो मृत है मृत है उनकी डेथ हो गई है किसी में वो रहता ही नहीं है उस शहर में या तालुका में किसी में वो अल्प आयु का बालक है या बालिका है किसी में वो ज़ोमेटो का सर्विस करने वाला है किसी में वो इंश्योरेंस कंपनी का कोई एजेंट है आज हमने एक विचित्र प्रसंग रखा मेरे साथ खड़े हैं यहाँ पर ये चौधरी जी चुनाव आयोग में बहस चल रही है चुनाव आयोग के नाक के नीचे 27 अक्टूबर को या 26 अक्टूबर को जबकि आखिरी तिथि है उनतीस अक्टूबर छब्बीस अक्टूबर को हलफनामा फाइल करते हैं अजीत पवार के फैक्शन वाले या ग्रुप वाले कि इन व्यक्ति ने हलफनामा दिया है और समर्थन किया है अजीत पवार ग्रुप का अब ये तो चौंक गए छुट्टियों के बाद जब इनको ये दिखाया इन्होंने हलफनामा दर्ज किया हमने वो हलफनामा चुनाव आयोग को रखा आज इनको पेश भी कर दिया दूसरा बिंदु हमने कहा कि जो इस प्रकार की बेशर्मी वाली फ्रॉड करता है बिना सोचे समझे उल झलूल जो आता है लिख देता है फॉर्जरी करता है उसको किसी रूप से कोई भी रिलीफ नहीं देनी चाहिए जो व्यक्ति न्याय चाहता है वो साफ़ हाथों से और न्याय लेकर आना पड़ता है उसको इस प्रकार के 24 फ्रॉड की कैटेगरी हजारों एफिडेविट हमने सिर्फ एक सैंपल दिया है 9000 हज़ार एफिडेविट का सिर्फ सैंपल दिया है, मैं दोहरा रहा हूँ नौ का वो कैसे आके मांग सकते हैं याचिका में चुनाव आयोग से तीसरा बिंदु हमने ये बताया कि चुनाव आयोग को अधिकार क्षेत्र है कि वो मजिस्ट्रेट के सामने फौजदारी मुकदमा शुरुआत करे इस प्रकार के झूठ और मिथ्या प्रचार के लिए जो पर्जरी होता है जो हमारे आ, क्रिमिनल संहिता के अंतर्गत एक क्राइम एक ऑफेंस होता है ये दलीलें चल रही हैं हमने उनका पर्दा साफ और उनका नकाब पेश करने का प्रयत्न किया है माननीय चुनाव आयोग पर दलीलें सुन रही हैं हमें आशा और विश्वास है कि न्याय की विजय होगी इस प्रकार से और एक और हमने बड़ा रोचक बिंदु बताया कई सारे हलफनामे दिए गए हैं अजीत पवार जी के नाम से, लेकिन उनमें एक में भी ये शब्द नहीं है कि जो हलफनामा दे रहा है वो माननीय शरद पवार के विरुद्ध है इसका मतलब हुआ कि मैं इनके पास गया मैंने इनसे मांगा हलफनामा उन्होंने कहा कि मैं अजीत पवार को लीडर मानती हूँ लेकिन ये नहीं कहा कि मैं अजीत पवार के फैक्शन की समर्थन करती हूँ किसके विरुद्ध में शरद पवार के विरुद्ध कहीं कहा नहीं, किया है। नहीं गया है किसी नामे में शरद पवार के विरुद्ध कुछ नहीं कहा गया है झूठ मिथ्या प्रचार से इस